कैसे हो आप सब दोस्तों। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक होम रेमेडी आयुर्वेदिक चाय। तो चलिए देखते हैं हमने इसको कैसे बनाया है। तो दोस्तों, जो हम आयुर्वेदिक चाय बनाएंगे आज, उसके लिए जो हमें सामान चाहिए वो है, ये है अजवाइन। मैं थोड़ा पास से दिखाती हूँ आपको। ओके, तो ये है अजवाइन और ये तो अदरक सब जानते हैं आप लोग। तुलसी के पत्ते, मोटी इलायची, दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा, और ये जायफल है। ये जायफल है, बहुत ज़्यादा नहीं, इसमें से भी आधा ही यूज़ करेंगे, बहुत गर्म होता है। ये जायफल है, ये सौंफ है, ये देसी वाली सौंफ है, मोटी वाली, और 2 लौंग और 5-6 काली मिर्च के दाने। तो ये जो सारा सामान है, ये जितना भी सामान हमने लिया है, इस हर चीज़ की मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं। तो इसलिए इसको हम आज जो चाय बना रहे हैं, इसको हम बोलेंगे आयुर्वेदिक चाय। अदरक के भी आपको सारे बेनिफिट्स पता ही हैं और तुलसी के भी पता ही हैं कि गले में तकलीफ है, हमारे खांसी जुकाम है, उसके लिए। अजवाइन के लिए भी मैं बता देती हूँ आपको, अजवाइन गर्म होती है। तो इन दिनों आजकल जैसे वायरल चल रहा है और हल्का हल्का फीवर भी है, तो उस चीज़ के लिए अजवाइन और जायफल जो होता है, हमारे अंदर जो फीवर हो जाता है, आजकल वायरल चल रहा है ना, और कोल्ड है, कफ है, तो हमारे अंदर जो फीवर हो जाता है, उस चीज़ में अजवाइन और जायफल दोनों जो है अंदर से फीवर को मतलब निकालने का काम करते हैं। और मोटी इलायची, जो जुकाम में अक्सर हम लोगों को प्रॉब्लम होती है कि बार बार मुंह सूखता है, गला सूखता है हमारा, उस चीज़ के लिए मोटी इलायची बहुत वर्क करती है, बहुत काम आती है। और सौंफ जो है और काली मिर्च गले में खराश को दूर करती है, और सौंफ जो है गले में एक सूदिंग सा इफेक्ट देती है, आपको राहत मिलती है गले में। और सर दर्द जो होता है उसके लिए लौंग काम आते हैं। तो मैंने सारा कुछ आपको बता दिया, और यही काम दालचीनी भी करती है, स्वेलिंग को दूर करती है। तो जितनी भी चीज़ें हैं यहाँ पर, सबकी एक मेडिसिनल प्रॉपर्टी है, इसलिए इस चाय को हम आयुर्वेदिक चाय बोलेंगे। तो चलिए, सबसे पहले हम इस चाय को बनाने के लिए हम रखते हैं पानी गर्म होने के लिए। यहाँ पर मैंने 2 कप पानी लिया है और ये पानी अब हल्का हल्का गर्म होना शुरू हो गया है। यहाँ पर मैंने 2 चम्मच ली है चाय की पत्ती और 4 चम्मच चीनी। आप अगर आपके पास हो तो बताशे जो आते हैं ना, जो हम पूजा में रखते हैं, चीनी की जगह पर आप बताशों का यूज़ करिएगा। आपकी दो दिन के अंदर खांसी जुकाम बिल्कुल गायब हो जाएगा। तो मेरे पास बताशे नहीं है, तो इसलिए मैंने चीनी ली है, अदरवाइज मैं बताशों के साथ ही ये वाली चाय बनाती हूँ। यहाँ पर सबसे पहले ये जो खरल है, इसमें हम डालेंगे ये मोटी इलायची, लौंग, काली मिर्च और ये दालचीनी, और इनको हल्का सा क्रश कर लेंगे। पाउडर नहीं बनाना, बस हल्का सा तोड़ लेना है। ये हो गया इस तरीके से, मोटा मोटा सा तोड़ना था ताकि इसे आराम से हम डालें पानी में तो इसका असर ज़्यादा हो। तो बस अब इसको इस पानी में डाल देंगे सारे कुछ को। अब कूट लेंगे अपने अदरक को। और ये कूटा हुआ अदरक और ये जो हमारे तुलसी के 5 पत्ते हैं, ये भी डाल दिए। और अब अपनी सौंफ और अजवाइन को भी इसी में डाल देंगे। अब सिर्फ एक चीज़ रह गई है, जायफल, जिसको हम थोड़ा सा घिस कर डालेंगे। तो बस अब ये जो जायफल है, इसको हम ऐसे घिसेंगे। बस, बहुत ज़्यादा नहीं। और अब इस सब को उबलने देंगे।
तो देखिए दोस्तों, ये बॉईल हो रहा है और इसको बॉईल होते हुए अभी 2 मिनट हुए हैं और मुझे इस सारे सामान को 5 मिनट तक बॉईल करना है। जो जितना भी हमने मसाले डाले हैं ये 5 मिनट्स तक बॉईल करेंगे। और 5 मिनट्स बॉईल करने के बाद इस पानी का कलर आप देखिएगा बहुत ज़्यादा डार्क भी हो जाएगा। अभी मैंने इसमें चाय की पत्ती और चीनी नहीं डाली है, तो वेट करते हैं 3 मिनट का, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो दोस्तों 5 मिनट उबलने के बाद इसका ये कलर आया है। इस वक्त ये काढ़ा है। अगर आप चाहें इसको छाने, ज़्यादा आराम आपको चाहिए कि अगर बहुत ही ज़्यादा कोल्ड है और मतलब गले में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है आपके, तो इस वक्त आप इसको छान लीजिए और गुनगुना सा ही थोड़ा थोड़ा पीजिए, ठीक है। तो ये हमारा काढ़ा तैयार है। अब हमको बनानी है चाय। तो अब चाय बनाने के लिए इसमें हम क्या डालेंगे, चाय की पत्ती और चीनी, और अच्छे से बॉयल आने देंगे। दोस्तों हम लोग मेडिसिन पर जितना भरोसा करते हैं उतना ही भरोसा अगर अपने इन घरेलू नुस्खों पर करें, जो कि हमारी दादियाँ नानियाँ करती थी इस्तेमाल में। हमारे ऊपर भी उन्होंने बचपन में बहुत सारी ऐसी चीज़ें अप्लाई की होंगी, ऐसे बहुत सारे नुस्खे हमें पता भी नहीं होगा कि हमें उनका कितना फ़ायदा हुआ। लेकिन अब हम बड़े हैं तो अब तो समझ सकते हैं ना इन सब चीज़ों के फ़ायदों के बारे में। तो क्यों नहीं हम इन चीज़ों को अपनाते अपनी लाइफ में। और ज़रूरत से ज़्यादा मेडिसिन पर भी डिपेंड होना ठीक नहीं होता जब तक कोई मेजर कंडीशन ना हो। तो अगर इस तरीके की छोटी छोटी जुकाम खांसी या हल्का हल्का फीवर है, तो इन चीज़ों में ये इस तरीके की जो काढ़े वाली चीज़ें हैं और ये जो आयुर्वेदिक काढ़े वाली चाय है ये बहुत फ़ायदा करती है। तो 5 मिनट हो गए हैं और ये अच्छे से तैयार है। तो अगर आप ऐसे ही पी सकते हैं इसको ब्लैक टी के तौर पर, तो ऐसे ही पी सकते हैं। और ऐसे ही नहीं पीना चाहते, क्योंकि बच्चे तो नहीं पीना पसंद करेंगे ना, तो इसमें हम डालेंगे मिल्क। चलिए इसमें ऐड करते हैं थोड़ा सा मिल्क। और मिल्क जो है कभी भी ठंडा मत डालिएगा एकदम से। नॉर्मल चाय भी बनाए तो कभी भी चाय में ठंडा मिल्क नहीं डालना चाहिए, दूध फट जाता है और चाय आपकी ख़राब हो जाती है। तो हमेशा दूध को गर्म कर लीजिए और उसके बाद ही चाय में डालिए। तो अब ये मिल चुका है और इसको गैस को सिम करके 2 से 3 मिनट के लिए बॉईल और आने देते हैं, फिर हम इसको सर्व करेंगे। तो देखिए इसमें अच्छे से उबाले दिलवा लिए हैं मैंने, और कलर देखिए चाय का एकदम रेड रेड पिंक पिंक सा कलर आया है। ये इतना करने की वजह से कलर इसका ऐसा आया है। और खुशबू तो मैं आपको इसकी बता ही नहीं सकती हूँ। इसकी खुशबू को एंजॉय करने के लिए ना तो आपको इसे बनाना ही पड़ेगा। और जब आप इसको बनाकर पिएंगे तो आप सच में मानेंगे कि हमारे जो आयुर्वेदिक नुस्खे हैं वो कितने यूज़फुल हैं, कितने काम आते हैं छोटी मोटी हमारी बीमारियों में। तो चलिए ये तैयार है, इसको डालते हैं, सर्व करते हैं। तो लीजिए दोस्तों, चाय को मैंने कर लिया है सर्व। और भाई प्रॉपर देसी तरीके से आयुर्वेदिक वाली चाय बनाई है, तो प्रॉपर देसी तरीके से ही सर्व करना चाहिए था ना। तो इसलिए हमने इसको मिट्टी के ग्लास में सर्व किया है, आप कुल्हड़ भी कह सकते हैं इसको। तो दोस्तों अगर आपको आयुर्वेदिक चाय का मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।